पाकिस्तान में कई प्लेबैक सिंगर्स ने अपनी मुनफरिद और खूबसूरत आवाज की बदौलत अनगिनत यादगार गीत गाए। तमाम गुलकारों का नाम तारीख के सफ़हात में दर्ज हो चुका। एक जमाना था जब इनायत हुसैन भट्टी, मसूद राना, सलीम रजा, मुनीर हुसैन जैसे प्लेबैक सिंगर्स के नाम का तोती बोलता था। फिर जब मेहदी ने प्लेबैक सिंगर की हैसियत से गाना शुरू किया तो इन्होंने कमाल कर दिखाया। इन्होंने साबित किया कि वो सिर्फ गजल गायकी के मैदान के शहसवार ही नहीं बल्कि फिल्मी नगमात भी शानदार अंदाज में गा सकते हैं। मेहदी हसन ने सिर्फ उर्दू ही नहीं बल्कि बड़े खूबसूरत पंजाबी गीत भी गाए। फिर अहमद रुश्दी ने भी अपने फन का सिक्का जमाया और उनके तरबिया और अलमिया नगमात आज भी बहुत पसंद किए जाते हैं। 70 की दिहाई में अखलाक अहमद और रणवीर ने भी खूब धूम मचाई और अपने मदाहियन का एक वसी हल्का बनाने में बारियाब हुए। ये दोनों गुलकार नौजवानों के दिलों की धड़कन बन गए। एनएयर को पाकिस्तानी किशोर कुमार का खिताब दिया गया। 60 की दिहाई के आखिर में एक ऐसा गुलकार सामने आया जिसने अपनी मधुर आवाज से सबको चौंका दिया। इस गुलकार का नाम था मुजीब आलम। 2 नवंबर 1948 को कानपुर, भारत में पैदा होने वाले मुजीब आलम ने अगरचे कम गाया लेकिन जितना गाया बहुत मेयारी गाया। उनके बारे में ये कहा जाता था कि इनकी आवाज मेहदी हसन और अहमद रुश्दी की गायकी का बड़ा खूबसूरत इम्तिजाज है। इस लिहाज से ये बजा तौर पर कहा जा सकता है कि उनकी गुलकारी का अपना ही उसलूब था, जिसे मौसीकी के दीवानों ने खूब पजीराई बख्शी। इन्होंने 1960 के आखिर में बड़े मकबूल गीत गाए और उनके गीतों को आज भी ज़ौक़ शौक़ से सुना जाता है। मुजीब आलम ने ज्यादातर सैफुद्दीन सैफ, हिमायत अली शायर, अख्तर यूसुफ और फैयाज हाशमी के लिखे हुए नगमात को अपनी मुतरन्नम आवाज में ढाला। उसी तरह उनके गीतों को निसार बज़मी, अहमीद, खलील अहमद और सुहेल राना जैसे संगीतकारों ने अपनी लाजवाब धुनों से सजाया। हकीकत ये है कि मुजीब आलम के गीत सुनकर हर वक्त एहसास होता था कि एक ऐसा गुलकार अपनी आवाज का जादू जगा रहा है जो हर लिहाज से दूसरों से मुख्तलिफ है। फिल्म हुस्न का चोर में उनका गाया हुआ ये गीत फूल हंस के खिल गए बहुत मुतासिर किन था। इसके बाद शमीम आरा और दर्पण की फिल्म जलवा में ये शानदार गीत गाकर इन्होंने ऐलान किया कि पाकिस्तानी फिल्मी सनत को एक और बासलाहियत और ज़हीन प्लेबैक सिंगर मिल चुका है। इस गाने के बोल कुछ यूं थे, कोई जाके उनसे कह दे। वैसे तो जलवा के तमाम गीत एक से बढ़कर एक थे और मेहदी हसन जैसे महान गुलकार ने भी इस फिल्म में अपनी गायकी के जौहर दिखाए थे, लेकिन मुजीब आलम के इस गीत ने फ़न मौसीकी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद को ये कहने पर मजबूर कर दिया कि मुजीब आलम का उसलूब गायकी बिल्कुल मुख्तलिफ है और इस उसलूब की जितनी तहसीन की जाए कम है। फिर फिल्म लोरी में उनके इस गीत ने उनकी शोहरत को 4 चांद लगा दिए। गीत के बोल कुछ यूं थे, मैं खुशी से क्यों ना गाऊं, मेरा दिल भी गा रहा है। मोहम्मद अली पर फिल्मबंद किया गया ये नगमा सुपरहिट साबित हुआ। इससे पहले ये ख्याल किया जाता था कि सिर्फ मेहदी हसन की पस पर्दा आवाज ही मोहम्मद अली के लिए मौजूद है, लेकिन मुजीब आलम की आवाज भी मोहम्मद अली के लिए बहुत मौजूद साबित हुई। मुजीब आलम की कामयाबियों का सफर जारी रहा और इन्होंने एक से बढ़कर एक सुपरहिट गीत गाया। इसमें कोई शक नहीं कि उनके सुपरहिट गानों की तादाद बहुत ज्यादा है। अब जरा मशहूर जमाना फिल्म लाखों में एक का गाया हुआ उनका ये गीत मुलाहजा कीजिए, साथ ही कहूं हो आवाज तो दो। वैसे तो लाखों में एक के सभी गीतों ने मुल्क भर में धूम मचा दी थी, लेकिन इस गीत की बात ही कुछ और थी। हिदायतकार एहतिशाम की फिल्म चकोरी ने मकबूलियत के तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। ये नदीम और शबाना की पहली फिल्म थी। इस फिल्म की मौसीकी रोबिन घोष ने दी थी। इस फिल्म में नदीम, फरदौसी बेगम और अहमद रुश्दी ने बड़े खूबसूरत गीत गाए थे जो इस वक्त हर शहर और गांव में यकसन तौर पर मकबूल थे। इस फिल्म में भी मुजीब आलम ने एक गीत गाकर एक बार फिर अपनी फन्नी अजमत का सिक्का जमा दिया। इस गीत में भी उनकी इनफिरादियत वाज़ेह तौर पर नजर आई। अब ये हकीकत अजहर मन अलशमस थी कि मुजीब आलम के फन का सूरज एक तवील अरसे तक चमकता रहेगा। ये गीत कुछ यूं था, वो मेरे सामने तस्वीर बने बैठे ही। हिदायतकार हसन तारिक।
की फिल्म क्षमा और परवाना एक इंतहाई असरअंगेज फिल्म थी। इस फिल्म के मौसीकार निसार बज़मी ने अपने जिगर का लहू देकर धुनी तैयार की थी। अगर एक तरफ मैडम नूर जहां ने अपनी लाफानी आवाज से इस फिल्म के गीतों को अमर कर दिया था, तो दूसरी तरफ मुजीब आलम ने भी फिल्मी गायकी के बुलंद तरीन मियारात को छू लिया। जरा उनके ये दो गीत देखिए जिन्हें ऑल टाइम ग्रेट करार दिया गया है। 1, मैं तेरे अजनबी शहर में ढूंढता फिर रहा हूँ तुझे, मुझको आवाज दे, मुझको आवाज दे। 2, मैं तेरा शहर छोड़ जाऊंगा। 1971 में रिलीज होने वाली रियाज शाहिद की मरकातल आरा फिल्म ये के गीत हबीब जालिब ने तहरीर किए थे। इस फिल्म के सभी गीत आला दर्जे के थे। मैडम नूर जहां और मेहदी हसन ने अपने फन के वो जोहर दिखाए कि लोग शश कर उठे। मुजीब आलम ने भी अपना हिस्सा डाला और उनका गाया हुआ ये गीत भी फिल्म के बाकी गीतों की तरह बहुत पसंद किया गया। ऐ मेरे कश्मीर। फिर फिल्म अफसाना के गाए हुए इस गीत ने मुजीब आलम को मजीद शोहरत से सरफराज किया। यूं खो गए तेरे प्यार में हम, अब होश में आना मुश्किल है। 1973 में असलम डार की शाहकार फिल्म दिल लगी में भी मुजीब आलम ने रफीक अली की मौसीकी में एक बहुत दिलकश गीत गाया जिसके बोल कुछ यूं थे, मुझे जान से भी प्यारा महबूब मिल गया है। फिल्म दिल लगा के देखो में मुजीब आलम के गाए हुए इस सेहर अंगेज गीत का जिक्र ना किया जाए तो ये नाइंसाफी होगी। इस गीत को मुजीब आलम ने मोहब्बत के जिस खुमार में गाया उसकी मिसाल मुश्किल ही से मिलती है। इसके बोल मुलाहजा कीजिए, जरा तुम ही सोचो, बिछड़ के ये मिलना मोहब्बत नहीं है तो फिर और क्या है। फिल्म बेटा में इन्होंने इस गीत को वो अंदाज दिया कि शुरू में ये यकीन ही नहीं आता कि उसे मुजीब आलम ने गाया है। गाने के बोल थे, तुमने वादा किया था आने का। मुजीब आलम ने कुछ पंजाबी गीत भी गाए। कुछ लोगों का ख्याल था कि वो पंजाबी गानों में अपना मेयार बरकरार नहीं रख सकेंगे, लेकिन इन्होंने तमाम दावों को गलत साबित कर दिया। फिल्म रिंगू जट में मैडम नूर जहां के साथ गाया हुआ उनका ये दो गाना अपने वक्त का मकबूल तरीन दो गाना था। इसे सलीम काशिर ने तहरीर किया था और इसके बोल कुछ यूं थे, तेरे प्यार दामे कीता इकरार गवामा दीना लोड़ ही रिए। 1970 के वस्त में वो अपनी मकबूलियत बरकरार ना रख सके क्योंकि इस वक्त अखलाक अहमद और नैयर जैसे गलोकार अपने कदम जमा चुके थे। मुजीब आलम को मौसीकारों ने नजरअंदाज करना शुरू कर दिया। वैसे तो वो 1964 से 2004 तक सरगर्म रहे, लेकिन 1979 में वो फिल्म से रिटायर हो चुके थे। वो प्राइवेट शोज, सरकारी टेलीविजन और दूसरे चैनल से पेश होने वाले मौसीकी के प्रोग्रामों में हिस्सा लेते रहे। वो बड़े खुश अखलाक, मिलनसार और बजला संग शख्सियत थे। दोस्तों को लताइफ सुनाकर इन्हें महसूस करते रहते थे। 2 जून 2004 को फरिश्ता अजलान पहुंचा और वो 56 बरस की उम्र में आलम जावदों को सुधार गए। मुजीब आलम के अमर गीत हमेशा उनकी याद दिलाते रहेंगे। मेरे हर ख्वाब की ताबीर बने